इंसान सुन रहे हो ना तुम? मैं तुम्हारी धरती बोल रही हूँ। मैंने तुम्हें जंगल दिए ताकि तुम सांस ले सको, लेकिन तुमने इसे ही काट डाला। मैंने तुम्हें समंदर दिए, जीवन दिया, तुमने उन्हें कचरे से भर दिया। अगर मैं इसी तरह बीमार पड़ती रही तो तुम्हारी जिंदगी भी धीरे धीरे खत्म होने लगेगी। लेकिन अभी भी देर नहीं हुई। आप सभी कम से कम एक पेड़ जरूर लगाओ। पानी बचाओ, प्रकृति का सम्मान करो। मुझे बचाओ, खुद को बचाओ, आने वाले कल को एक सुनहरा भविष्य दो। और मुझे इतना शेयर करो कि मैं आप सबको बचा सकूं।